जौहर, अगर मैं मर गया तो क्या तुम दूसरी शादी कर लोगी? बीवी, नहीं, मैं अपनी बहन के साथ रह लूंगी। और अगर मैं मर गई तो आप क्या करेंगे? शौहर, मैं भी तुम्हारी बहन के साथ रह लूंगा। एक शख्स काफी अरसे बाद वतन लौटा और अपने दोस्त कलीम से जाकर मिला। हाल अहवाल के बाद पूछा, भाभी कहाँ हैं, नजर नहीं आ रही। कलीम ने बताया, वो तो जन्नत से धार गई। दोस्त, बहुत खुशी की बात है कि भाभी जन्नत में चली गई। कलीम ने हैरान होकर देखा तो दोस्त ने सोचा शायद कुछ गलत कह दिया है। वो दोबारा बोला, भाई बहुत अफसोस की बात है, भाभी जन्नत में चली गई। कलीम ने फिर हैरत से उसकी तरफ देखा। दोस्त ने परेशान होकर कहा, भाई हैरत है, वो जन्नत में कैसे चली गई? एक सरदार जी ने एक लड़के से पूछा, तुम्हारी तालीम कितनी है? लड़के ने जवाब दिया, BA। सरदार जी बोले, 2 ही हर्फ पढ़े हैं और वो भी उल्टे। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना और बेल आइकन भी जरूर दबाना। उस्ताद, वो अल्फाज बताओ जो स्कूल में सबसे ज्यादा बोले जाते हैं। बच्चा, मुझे नहीं पता। उस्ताद, शाबाश, बैठ जाओ। एक दोस्त दूसरे से, मैंने 20 सालों में 2 बातें देखी हैं। दूसरा दोस्त, वो क्या? पहला दोस्त, जब भी फाटक बंद होता है तो ट्रेन जरूर आती है। दूसरा दोस्त, और दूसरी? पहला दोस्त, दूसरी ये कि जब भी रात होती है तो सूरज नजर नहीं आता। जज, तुम्हारा जुर्म साबित हो गया है, कल तुम्हें फांसी पर लटकाया जाएगा। पठान, वो ठीक है, लेकिन उतारा कब जाएगा? हम शाम को रक्षा भी चलाता है। ऐलान हो रहा था कि एक बच्चा मिला है, जिनका है वो आकर ले जाए। एक सरदार जल्दी जल्दी आया और बोला कि मुझे भी दिखाओ जिनका बच्चा कैसा होता है, कभी देखा नहीं। दो मुसव्विर अपने अपने फन की तारीफ करते हुए शेखी मार रहे थे। दोनों खुद को दूसरे से ज्यादा माहिर साबित करना चाहते थे। पहला मुसव्विर, मैंने अंगूर का एक गुच्छा बनाया जो इस कदर असली मालूम होता था कि एक बुलबुल आकर उसे चोंच मारने लगी। दूसरा मुसव्विर, वो बुलबुल मैंने ही तो बनाई थी जो उड़कर इस गुच्छे तक पहुंच गई थी। मैंने कहा दिलरुबा, उसने कहा बैलेंस भिजवा। मैंने कहा पैसे नहीं, उसने कहा कैसे नहीं। मैंने कहा महंगाई है,
اس نے کہا کہ جا، آج سے تو میرا بھائی ہے۔ تو دوستو، اس طرح کے مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولنا۔